हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अगेन। हेलो, कैसे हैं आप सभी? आई होप यू ऑल डूइंग वेल। तो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से चैनल पर। तो मैं अभी आपको बता दूं कि मैं अभी जा रहा हूँ सोलन। बाइक की सर्विस करानी है। एक सस्पेंशन में इसके ना थोड़ी सी दिक्कत लग रही है। और यह चायल का एग्जिट कर रहे हैं हम अभी। और मौसम अभी बिल्कुल ब्राइट सनशाइन है। इसके अलावा हल्की हल्की ठंड है क्योंकि सर्दी की दस्तक हो चुकी है। तो गाइस, अभी पुलों के पुल सादे पुल पहुँचने वाला हूँ मैं। और वहाँ देखो ना, उस पहाड़ी के ऊपर वहाँ भी ऐसा लग रहा है कि कॉटेजेस बने हैं। भाई गेट क्या बनाया हुआ है यार इधर। ऐसा गेट बनाना चाहिए ग्रैंड बिल्कुल। सड़कों पे ना लैंडस्लाइड की वजह से जो भी मिट्टी मुट्टी पड़ी हुई ना, मतलब उसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो भी आगे गाड़ी जा रही है ना, भाई धूल उड़ाते हुए जा रही है। और अब ये गाड़ी जा रही थी काफ़ी देर से, भाई धूल उड़ाती हुई जा रही। मैंने छोड़ ही दिया, भाई तू जा आगे। ये क्या हुआ, ये क्या हुआ? बाइक होने का फ़ायदा। अब मैं ना अल्टीमेट ट्रेन से आगे हूँ, तो इनसे एडवांटेज है मेरे पास। वहाँ झूले से ऊपर नीचे जा रहे हैं, तो इनकी मज़ा है भाई। ऑलराइट गाइस, अब पहुंच चुका हूँ मैं 4 लेन में। मेरा पॉल्यूशन भी ख़त्म है ना, तो यहाँ से सामने स्लोगड़ा के आगे एक पेट्रोल पंप है, वहाँ पे पोल्यूशन बनता है, तो पोल्यूशन बनाऊँगा मैं वहाँ पे। पोल्यूशन वाले हैं भैया, पोल्यूशन वाले हैं। पोल्यूशन बच जाएगा। अच्छा, यहाँ पे ठीक है, ओके। 54,535। हाँ जी, 100 रुपये हो गया। ये कितने साल की, 1 साल की देना? 1 साल की। ओके, हो गया। ठीक है जी, थैंक यू। चलो भाई, पोल्यूशन बन गया अपना। पर फीस हो चुकी है 100 रुपीज़।
थोड़ा यहाँ के अमेज़न ऑफिस तक जाके आता हूँ, ज़रा एक सामान आना था। जिसका डर था वही हुआ। मैंने इंस्ट्रक्शन डाली थी कि ऑफिस में रहने देना, लेकिन वो डिलीवरी वाला लेके चला गया उसका। डिलीवरी बॉय कह रहा है कि शिवालिक में हूँ। शिवालिक एजेंसी तो यही है, और भी होगा कोई शिवालिक। ओके, काम होएगा बंदा। ये शायद शिवालिक वालों का फैक्ट्री। बताना OTP आया होगा 834। थैंक यू जी। करण जी गुड मॉर्निंग। कैसे कैसे हैं? नई नई गाड़ियाँ बेचने में लगे हैं आप। हमारा ख्याल नहीं रख रहे आप रहे जो बेच। अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। तो गाइस ये रहा मेरा नया फ़ोन Realme GT7। जब तक बाइक सर्विस होती है ना, तब तक मैं इसको सेटअप कर लेता हूँ, सारा डाटा ट्रांसफ़र कर लेता हूँ। बाइक की सर्विस करवाने के बाद मैं निकलता हूँ चंबा घाट के लिए, जहाँ मुझे करवाना था फ्रंट सस्पेंशन का काम, लेकिन काम हो नहीं पाता और घर आते आते हो जाती है रात। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नए ब्लॉग में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, बाय बाय बाय।